जनपद मुजफ्फरनगर दिन निकलते ही लोगों को गर्मी से राहत देने के लिए आसमान से झमाझम बारिश शुरू हो गई। बीते दिनों से जहां प्रदेश के साथ ही जनपद वासी भी बेतहाशा गर्मी से भारी परेशानी झेल रहे थे, तो वहीं भगवान से प्रार्थना कर रहे थे कि अब तो सावन भी चल रहा है, लेकिन इस बार तो सावन में भी बारिश नहीं और भीषण गर्मी से लोग दुखी नजर आ रहे हैं। आज उनकी सुबह सवेरे उस वक्त मुराद पूरी हो गई जब इंद्र देव ने झमाझम बारिश शुरू की और ये बारिश ठंडी भी रही, जिसमें एक तरफ सभी बच्चे और बड़े सभी नहाए। यही नहीं, इस बारिश में शिव भगवान के परम भक्त नंदी महाराज भी शामिल हुए। न्यूज़ ऑफ भारत के लिए मुजफ्फरनगर से फरदीन खान के साथ मोहम्मद सालिम की रिपोर्ट।